अस्सलामुअलैकुम। तो जी ये है जापान का शहर नागातारो और यहाँ की जो सबसे फेमस तो नहीं है मगर जो फेमस है वो है वहाँ की बोट राइडिंग। और थोड़ी देर तक हम चलते हैं वहाँ पे और दिखाता हूँ आपको कैसी है। और जिंजर तो हर जगह मिलेंगे आपको जापान में। यहाँ के गोले बड़े ज़्यादा फेमस हैं, उन्होंने डिफरेंट फ्लेवर्स के बनाए हुए हैं। देखो पूरा रश लगा हो तो कितने लोग खाते हैं यहाँ पे। गर्मियों में तो खास तौर एंड तक रश लगा हो। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे ये बिकते हैं, गोले बिकते हैं। ये रेस्टोरेंट चेक करें, फुल जापानी वाइब आती है। जैसे आप लोग समझ लो कि क्योतो वगैरह में आए हो, उस तरह के इस तरह के वो होते हैं दुकानें ना। वहाँ पे उसके बैम्बू स्टिक के पीछे उन्होंने वो बनाई हुई है, सिटिंग बनाई हुई है। वो सही मज़ा ले रहे हैं, अपनी अपनी शिप लेके आए हुए हैं। अंदर जाके ऊपर से ये सारे मेरा तकरीबन ये पास ही रहते हैं तो उनको सारा एरिया के बारे में पता है। ऊपर पहाड़ों पे चढ़ के वहाँ पे अंदर पानी में जंपे मार रहे हैं। सही मज़ा तो ये कर रहे हैं। और जो ये इस शिप की टिकट है वो आप ले सकते हो यहाँ से, आपको तकरीबन मिलेगी 2000 यान की। तो वो टिकट देंगे तो आप यहाँ पे लाइन में लग जाओगे, तो फिर आपकी बारी है कि तो आप इजीली जा सकते हो। जो हम थोड़ी देर में लेंगे ना ये वाली। ये ऊपर भी सारे कैंपिंग जो है सारे वहाँ पे कैंपिंग करते हैं। यहाँ पे नीचे आके सारे नहा रहे होते हैं। अब वो दरम्यान में आके जमा हो गए, वो कह रहे साढ़े पीछे हो जाए। यहाँ पे सारे दरम्यान में आके नहा रहे हैं। बाबा जी कह रहे हैं कि यहाँ पे जितनी भी स्पीशीज़ है ना, ये पूरे जापान में लगा लो सेकंड नंबर पे आता है। यहाँ पे इतनी ज़्यादा स्पीशीज़ मतलब इतनी ज़्यादा किस्मों की मछली यहाँ पे होती है, मगर मैंने तो एक भी नज़र नहीं आ रही। ज़्यादा चुप हो रहे हैं। कहते बाबा जी कहते हैं ये लगता है जैसे फ्रॉग है, मेंढक लगता है। कितनी लग रही है 10 बताओ ज़रा किस से लग रहा है। और अब हमें यहाँ पे उतारने लगा और मैं कह रहा यहाँ से बस लेके जाओ सारे वापस, जहाँ से हम कश्मीर स्टार्ट ली है ना वहाँ।バスの後ろから乗ってね、バスの後ろからね。
इतनी कश्ती नहीं थी जितनी बाबा जी बस ही ला रहे हैं। ये जुबान में सभी चीज़ें करते रहते हैं। यहाँ पे पूरा फार्म है, वहाँ पीछे लगा हुआ है। वहाँ पे वैसे तो जितने मर्जी खाई जाओ आधे घंटे के लिए, वैसे इस तरह के फॉर्म लगे हुए ना। माशा, थैंक यू। ये सेशन है, सबसे पास सेशन ये लगता है। यहाँ से आप इजीली आप आ सकते हैं यहाँ पे। नागातोरो कहते हैं इस जगह को ना।